India doing things to gain more likes on their social media. We've got children committing suicide because they're in competition. Everybody's heard about Drew Wade? This is not too far from our reality. We had people recording their suicide. Do they think they're going to know how many likes they got when they're dead? It's crazy. It's become a crazy society. The kind of voyeurism you want to be involved in other people's lives from looking at a screen. You are more distracted when you're around people because you have something that takes you away from interacting in reality. These are all aspects that create mental health disharmonies. I'm sorry if this story sounds really bleak, but it's a wake-up call. And it's a wake-up call because I want all of you here, all of you here, to become ambassadors of happiness, to realize that the people around you are more important than the people in your phone that are contacting you over a text. A black and white conversation is not as important as the conversations you have with people. I'm sure people here, I think the lady that picked me up as well, is into business and marketing and HR. And people who are studying that, who study communication, realize that 93% of the communication that you have with people is based around tone of voice, body language, and you're picking up all these things by looking at the person. Our conversations now do not have us interacting with our eyes. We're looking down at something here and interacting there. You see it with families. I like to do that, that's my hobby, this is why I'm in mental health. I'm sitting in the cafeteria, reading a book. I see two girls sitting on the next table. They're having a conversation, but in silence, they're actually texting each other. And then they're laughing, so I knew that they were talking to each other. Then again, they're texting each other, again, they're laughing. And they're sitting together. You see this in your homes. And you know what? Unfortunately, globalization is causing a lot of this problem. And I like globalization, I'm a global citizen. But I think we need to really be prepared to understand the drawback, understand the pitfalls, understand how it's impacting us. We believe that everything the West does is better. But you know what? Places like Switzerland, places like Sweden and the Netherlands is actually taking our concept of meditation, our concept of mindfulness, and promoting that in schools from a young age. And why do they do that? They already have great GDPs. Why are they doing that? It's not a trick question. Why are they focusing on mindfulness and meditation? Does anybody know? They're raising their readiness quotient. They're raising their happiness. They're raising the ability of children to be connected with themselves. We're not connected. We're not connected with ourselves. We don't even know what we like, what our passion is. Most of us, unfortunately, even our schooling system get into universities based on what our parents want us to do. Nobody here is brave enough to stand up to their parents and say, no, but this is what I want to do. This is my passion. And I find that sad. And I was praying to that, so this is not everybody and not me. I was praying to the same thing. I wanted to study psychology in school when I got into university, and my father said, what? Psychology? We're a banking family, you don't study psychology. You will study economics. And I thought, so that doesn't make sense. I don't like economics. I may do well in economics, but I don't like economics, I want to do psychology. But I took economics, and I did economics, but eventually I had to follow my passion, so I got back into psychology. It wasted a lot of time for me, but it was because we don't do the things that we want to do. We don't hear ourselves. We don't want to hear ourselves. We minimize ourselves. When we minimize ourselves, we maximize another person's point of view. That, my friend, is the start of inner tragedy. When you can't hear your own voice, when you can't hear what makes you happy, you are not going to be able to create a circle of happiness.
we're not going to be able to create avenues to give back. And Pankaji talked about giving back. Giving back is highly, highly important. Giving back, of course, you need to create for that. But to create, creativity comes from peace of mind. When you're stressed, you are not creative. To create anything, you need solace, you need peace. But you're not going to be able to create when your boss is sitting on top of your head and saying, do this right now, I want you to create something fantastic. It's not going to happen. It doesn't happen. When you get into a classroom as well, in university, I know I work with MIT schools also, and I created the entire peace curriculum, peace and harmony in daily living, and every child, every student is going through it. They don't even understand the importance of it, but it will make them, will give them tools when they are feeling really bad about themselves. It will give them tools to understand that they have much more than what they own, and much more than what they have, and much more than what their families have. They are their own individual human beings, and they have their own legends to write, and they have to hear themselves. We are more interested in the lives that we see on our screen, whether it be 3-6 inches or whether it be a full screen. We're more interested in what's happening in their life, in the soap operas, than we are in our own. And this is a problem. Because your life, my friends, is as exciting. And I think you need to focus more on your inner peace and happiness in order for it to grow. One of the things that gross domestic happiness measures is honoring your culture. Honoring your own culture. I don't want to sound like somebody who's going on harping about your being Indian. But being Indian is a gift. It really is. We have so much knowledge in our spirituality and sciences, but we forget it. We think that the knowledge that we get from outside is more important. We don't honor ourselves. We don't honor our culture. We're all trying to be somebody else. We're not trying to understand that we've already been given the tools that we need. We've already been part of a heritage that is rich. And I think as Indians, we need to actually make sure we get back to our roots rather than thinking that the consumerism of America is what we need to have. We've got to move back to understanding that we already have all that it takes to be the best country in our gross domestic happiness. And currently, my friends, I think we're 132. That is appalling. That is appalling considering we have access to information that we need. We have technology. We have people. We have a culture of wisdom. And yet, we're falling behind. So I think it's time to wake up. Become those people that you need to be the people that take forward happiness as the soldiers that you fought. And I beg you, don't put clips of what I'm saying, but actually talk to people about finding their own happiness. Because when I go on and I talk about silence solo, which is break the silence around mental health disharmonies, people are shocked that they've never thought about themselves and they've always thought about making another person happy. Now it's moved on to making yourself happy by allowing to see how many clicks you've got on a post that you've put. Life is more than that. And I wish that the youth of today, and I pray that the youth of today wake up and realize, because you guys, as Pankaji said, are the future. We are rich because you are here. And please, my friends, make sure that you raise the gross domestic happiness level of India. Thank you so much. Thank you so much, ma'am. Think about yourself, keep yourself in focus, and you have that source of happiness within you. That's what she had to say. और इसके बाद मंच पर जो हैं वो नागपुर की बहुत जानी मानी ओजस्वी वक्ता हैं शिवानी राणी जी, आरएसएस की स्वयंसेविका, भारतीय जनता युवा मोर्चा की अध्यक्ष, बेस्ट म्यूचुअल फंड एडवाइजर समिति के एक और नागपुर की सर्वश्रेष्ठ वक्ता का पुरस्कार पा चुकी शिवानी राणी. थैंक यू श्वेता जी. मंच पर विराजमान सभी वक्तागण, यहाँ पर मौजूद
जिनकी प्रेरणा से ये संपूर्ण शिक्षण व्यवस्था चल रही है, श्री राय स्वामी सर और मेरे दोस्तों। हिंदी और इंग्लिश में बात हुई, मैं हिंदी चुनूंगी, इसलिए नहीं कि हिंदी में भाषा, हिंदी में बातें बहुत तेजी से और अच्छे से पहुंचती है, इसलिए भी, क्योंकि मेरी इंग्लिश भी कमजोर है। बात हैप्पीनेस और डोमेस्टिक प्रोडक्ट की हो रही है, डोमेस्टिक हैप्पीनेस हो या डोमेस्टिक प्रोडक्ट हो, चर्चा दोनों विषयों पर हुई। दो वक्ताओं ने डोमेस्टिक प्रोडक्ट पर थोड़ा सा फोकस किया, उसमें से एक ने हैप्पीनेस पर भी फोकस किया, इससे पहले कि मेरी सहकारी वक्ता जो है उन्होंने हैप्पीनेस पर फोकस किया। मैं कोशिश करूंगी कि इन दोनों विषयों पर साझा बात कर सकूं। मेरा एक ये बिल्कुल मार्गदर्शन या फिर यहाँ से भाषण नहीं होगा, इसको थोड़ा सा इंटरेक्टिव सेशन करेंगे। मोनोटोनसली मैं अकेले बात करूंगी, आप लोग आगे लोग व्हाट्सएप चेक करेंगे, कोई फेसबुक पर इंस्टा पर चेक रहेगा, आपस में बात करेंगे, उससे अच्छा आप भी बात करिए, मैं भी बात करती हूँ, ताकि यहाँ से कुछ अच्छी चीज़ें हम लेकर जा पाए। मैडम ने ये सवाल इसके पहले ही पूछ चुके हैं कि फोन टूटा हुआ चलेगा, फोन खोया हुआ चलेगा कि दोस्त खोया हुआ चलेगा। हमने बहुतों ने जवाब दिया कि दोस्त तो वापस बना लेंगे, लेकिन फोन के पैसे घर से वापस नहीं आने हैं। सो इम्पोर्टेंट ये है कि फोन बचा कर रखे, दोस्त क्या तो भी चलेगा। इस पर भी चर्चा हुई कि बहुत सारी कंट्रीज है जो डेवलप्ड कंट्रीज है, जिनके हैप्पीनेस का अगर इंडेक्स निकाला जाए तो उनमें उन देशों की कंट्रीज, उन देशों के नाम बहुत ऊपर आते हैं। और इस पर भी चर्चा हुई कि उन देशों के नाम सबसे ऊपर आते हैं या ऊपर पहले 5 या 10 में आते हैं, जिन देशों में पर कैपिटा इनकम ही लाखों में है। आज हमारा देश ये डेवलपिंग कंट्री है, 132 करोड़ की आबादी वाला देश, दुनिया के दूसरे नंबर की आबादी का देश है, और ये रहने के बावजूद आज हम 6वें नंबर की अर्थव्यवस्था है, ये भी उतनी ही महत्वपूर्ण बात है। एक स्टोरी बीच में पढ़ी थी, एक बंदा जाता है मछलियां पकड़ने, उसके घर पे बोला जाता है कि संडे है, क्यों ना हम मछलियां पकड़ने का एक काम करें। सो बच्चे को मछलियां कैसे पकड़ी जाती है वो हम लोग अक्सर इंग्लिश पिक्चरों में या फिर अलग अलग जगह पर देखते हैं। फैमिली जाती है, वो एक आंकड़ा डालते हैं घुमाने वाला, वो एक मशीन यंत्र होता है, उसमें मछली अटकाते वापस लेकर आते, सोन। वहां पर एक आदमी बैठता है जो आराम से टहलते रहता है। ये जो फैमिली जाती है वो कहता है, मछलियां पकड़ते पकड़ते जो टहलने वाला इंसान है उसको बोलता है, गुड मॉर्निंग अंकल जी, कैसे है, क्या है, क्या कर रहे हैं। अभी कुछ नहीं, टहल रहा हूँ। फिर बातचीत होती है, बोलते करते क्या है आप, कहता है मैं फलाना फलाना आई टी कंपनी में काम करता हूँ, फैमिली ने बोला संडे को मछलियाँ पकड़ने का काम करना चाहिए, फिशिंग के लिए मैं बच्चों को लेकर आया। अरे ठीक है, आप क्या करते हैं। मैं कुछ नहीं, शांति में बैठा हूँ, सुबह उठता हूँ, टहलता हूँ, खाना खाता हूँ, दोपहर में वापस सोता हूँ, पढ़ता हूँ, शाम को वापस एक बार देखकर आता हूँ, अपनी सारी जमीन जाएगा वापस आकर सो जाता हूँ। कहते बस और कुछ नहीं करते। कहते नहीं, शांति में हूँ, आराम से हूँ, सुखी हूँ। कहते अरे आपके पास इतनी बड़ी जमीन है, इतना बड़ा कुआं, इतना बड़ा तालाब है जो आप बता रहे कि आप ही का है, तो इस पर आप फिशिंग के लिए कोई एक एक्टिविटी क्यों नहीं करते, बहुत सारे लोग आएंगे फिशिंग करेंगे, आप 4 पैसे बना पाएंगे। कहते नहीं, मुझे एक्टिविटी नहीं करनी, मैं ओके हूँ। कहते नहीं, गरीब 4 पैसे आएंगे आपकी जमीन ज़्यादा और बढ़ेगी। कहते ठीक है, बढ़ा लूँगा, एक एक्टिविटी करा लूँगा, यहाँ पर ज़्यादा लोग आएंगे, फिशिंग करेंगे, और क्या करूँगा। कहते फिर आप और 2 तालाब खरीदेंगे, वो भी खरीद लूँगा, फिर क्या करूँगा, वहाँ पर भी फिशिंग की एक्टिविटी करेंगे, आप 4 लोगों को काम पर रखेंगे, 40-50 लोगों को रोजगार मिलेगा, और ज़्यादा पैसे आएंगे, और ज़्यादा काम बढ़ाओगे, और ज़्यादा लोगों को रोजगार मिलेगा, आपकी के साथ साथ बाकी के भी खुश रहेंगे। अंत में क्या होगा, कुछ नहीं, बहुत सारे पैसे आएंगे, आप और आनंदी रहेंगे। बोलते आनंदी तो मैं आज भी हूँ, ये पूरी मशक्कत करने के बाद अगर वापस मुझे हैप्पीनेस ही मिलाना है या फिर सेटिस्फेक्शन ही मिलाना है, तो ये इतनी मशक्कत करने के लिए मैं सेटिस्फेक्शन ही अगर मुझे वापस मिलाना है तो फिर मैं इतनी मशक्कत करूँ क्यों। हैप्पीनेस इज इन माइंड, हम किस बात में संतुष्ट है ये हम हर इंसान अपने आप सोच सकता है। हमें बचपन से एक चीज सिखाई जाती है, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग,
हमें बचपन से सिखाई जाती है मराठी कितने लोग यहाँ पर है काफी लोग ही अंतरण कौन पाए पसंद है कहते नहीं अरे बड़े फोन की क्या जरूरत है आईफोन क्यों खरीदना है जब वीवो के 15,000 के फोन से भी बड़ी काम हो रहा है इतनी बड़ी गाड़ी क्यों खरीदनी है जब एक एक्टिवा से भी बड़ी काम हो रहा है इतनी महंगी क्यों करनी है जब ये छोटी चीज से भी बड़ी हो रहा है हमको ये बता बता कर सुना सुना कर बड़ा किया गया है यस और नो लेकिन हम क्यों ऐसा सोचते हैं कि हम उतना ही सोचेंगे जितना हम कर पाए हम लेते ना बड़ा कानून पैर पैदा कर सोते हैं बचा कुछ कानून बचेगा तो बच वाले को भी देंगे उसको देकर 4% और बनाएंगे हम अपनी थॉट प्रोसेस को बचा कर क्यों रख रहे हम क्यों सोच रहे अंकुर कौन पाए पैसा लेते हैं ना नया सोचते हैं और ज्यादा स्ट्रेच आवर लिमिट्स थोड़ा और ज्यादा सोचकर और थोड़ी चीजें करकर अपनी लिमिट्स को स्ट्रेच करकर नए मुकाम तक पहुंचते तो है हमें सबसे पहली चीज कोई अगर करनी होगी तो वो हमें अपनी थॉट प्रोसेस को बढ़ाना होगा हम सिर्फ इतना कर सकते हैं हम वही लोग बताते हैं पैसों में क्या रखा है सेटिस्फेक्शन चाहिए नहीं हुआ ना कुछ नहीं होता आगे कर लेना तो खुश तो है अरे वो यही लोग ये सारी चीजें बताते हैं वही सारे लोग हमको ये सारी चीज बताते हैं जिनको अंगूर नहीं मिलते जिनको अंगूर नहीं मिलते उनके लिए वो खट्टे होते हैं और हमको बताया जाता है पैसों में क्या रखा है आनंद भी रहना ज्यादा जरूरी है भैया आनंद भी रहने के लिए पैसा तो लगेगा और एक चीज मुझे एक चीज का जवाब दो करेक्टली कम रॉन्ग जिंदा रहने के लिए खाना पड़ता है खाना खरीदने के लिए खाना खाने के लिए खाना खरीदना पड़ता है और जब खाना खरीदने की बारी आती है तो दो पैकेट खुशी ले लो और मुझे 4 रोटियां दे दो ये कभी भी बोला जाता और अगर हमको जिंदा रहना है तो हमको पैसे तो बनाने पड़ेंगे और पैसे बनाने के लिए हमको हमारे बेसिक थॉट प्रोसेस से आगे निकल कर किस तरीके से हम आगे जाकर हम ज्यादा पैसे कैसे कमा सकते हैं इसके बारे में सोचना होगा और पैसे बनाने की बारी जब आएगी वो तभी आएगी जब देश तरक्की करेगा देश जब तरक्की करेगा तो अपने आप हमारे यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज आएंगी तो हम 4 पैसे कमाएंगे 4 पैसे कमाएंगे तो खुश रहने के अलग अलग साधन अलग अलग अपॉर्चुनिटी हमारे पास अपने आप आएगी और ये अलग लोगों के लिए अलग थॉट प्रोसेस हो सकती है लेकिन चूंकि हम 132 करोड़ का देश है 132 करोड़ के देश के लिए इससे अलग कोई प्रावधान हो ही नहीं सकता जितनी पढ़ाई मैंने की उसके अनुसार हमें अगर भाई साहब ने कहा कि हमारे देश को डेमोग्राफिक डिविडेंड का वरदान मिला है 130 करोड़ का देश 2020 में 27 साल का होगा जब और यूरोप का औसतन आयु 42 होगा अमेरिका की औसतन आयु 32-33-35 होगी तब आपका मेरा गुजरात करिए यानी सबका वरदान भारत की औसतन आयु के 27-29 रहने वाली है संपूर्ण दुनिया जब बूढ़ी होगी और मानव संसाधन के लिए किसी देश की तरफ देखेगी तो मानव संसाधन के लिए किसी देश की तरफ देखने वाली है तो केवल और केवल भारत है और ऐसी परिस्थिति में भारत में अगर इतनी पूरी दुनिया अगर भारत की तरफ इस दृष्टिकोण से देख रही है तो अगला सवाल ये उठता है कि आने वाली अपॉर्चुनिटी को एनकैश करने के लिए क्या हम तैयार हैं और उस अपॉर्चुनिटी को एनकैश करने के लिए हम तभी तैयार हो पाएंगे जब हम अपना अपना काम सही तरीके से करने का ठान लेंगे यूथ कॉन्क्लेव होगी अलग अलग विषयों पर चर्चा होगी हैप्पीनेस या जीडीपी इस बारे में भी चर्चा होगी कोई एक आउटकम भी निकलेगा या एक नया सोचने का दृष्टिकोण लेकर हम यहाँ से जाएंगे लेकिन उसके साथ साथ अगर हम सिर्फ इतना भी यहाँ से लेकर जा पावे कि जो कोई भी चीज हो 132 करोड़ के देश में 1/132 करोड़ का भारत मैं हूँ और 1/132 करोड़ का भारत आप है आपने और मैंने सिर्फ अपने अपने हिस्से का भारत बनाना है भारत अपने आप अच्छा हो जाएगा और भारत का जीडीपी बढ़ेगा भारत की अर्थव्यवस्था बढ़ेगी भारत एक व्यवस्था के रूप में दुनिया के सामने जाएगा तो अपने आप वहां से बनने वाली अपॉर्चुनिटीज हमारे लिए खुशियां लेकर आएगी मैं सिर्फ इतना ही बताने के लिए आपके समक्ष खड़ी हुई हूं कि आओ इस देश को बनाने में अपना जो योगदान है वो अहम तरीके से दे हमारा देश खुशहाल भरा हो हमारा देश खुश हो इसको खुश करेगा कौन इस देश को खुश या आनंदी बनाएगा कौन
शुरुआत सिर्फ हमको अपने आप से करनी है। मेरा एक सवाल इस हम में से कितने लोगों को लगता है देश हमारा देश दुनिया में सबसे अच्छा हो और मेरे वास्ते सवाल ये है जब आप मोबाइल पर बिजी थे तब मैंने सवाल पूछा कि हम में से कितने लोगों को लगता है कि देश सबसे तरक्की करे और हमारा देश दुनिया में सबसे अच्छा हो। कितने लोगों को लगता है और आपने और मैंने मानना मैं सबसे बेस्ट हूँ और मुझे वैसे सर ने आकर बोलना मैं अच्छी हूँ ये दोनों चीजों में फर्क है। मैं जब खुद बोलती हूँ कि मैं अच्छी हूँ ठीक है खुश रहने के लिए गाली ख्याल अच्छा है लेकिन सही में बोलना भी तो चाहिए। हम में से कितने लोगों को लगता है हमारा देश करप्शन फ्री होना चाहिए। हम में से कितने लोगों को लगता है भारत एक सुपर पावर के रूप में आ जाना चाहिए और इसको करेगा कौन। कितने लोगों के पास टू व्हीलर है। कितने लोगों के पास ड्राइविंग लाइसेंस है। अब मैं यहां खड़े हूं यहां खड़े होकर ये देख सकती हूँ जितने लोगों ने गाड़ी चलाने के लिए हाँ बोला था उससे कम लोगों के पास ड्राइविंग लाइसेंस है। अब वो लाइसेंस बनाया कितने में और हमको चाहिए करप्शन फ्री कंट्री। यहां से अगर हम आपकी बस में बैठे या एसटी की बस में बैठे और उसकी बस में उसकी सीट को छोटा सा अगर चीरा पड़ा हो तो उसमें उंगलियां डाल के हम ही बड़ा करते लेकिन अगर मेरी गाड़ी के सीट को किसी ने चीरा मारा किसने मेरी गाड़ी आपकी गाड़ी को हाथ लगाया दूसरे दिन मेरी गाड़ी को सीट कवर चढ़ जाएगा तीसरे दिन मेरी गाड़ी का सीट कवर बदल जाएगा। क्यों? क्योंकि बस अपनी है और गाड़ी मेरी है। बस अपनी है करके उसको खराब करने का हमारा हक है ये सोचकर उसको खराब करते हैं लेकिन जब गाड़ी मेरी होती है तो उसको किसी ने हाथ भी लगाया तो हाथ तोड़ने की ताकत भी हम में ही होती है।